بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه وزوجاته وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب المجامع في رمضان، هل يتم أهله في الكفارة إذا كانوا محاويج؟ رمضان میں اپنی بیوی کے ساتھ قصدن ہم بستر ہونے والا شخص کیا کرے؟ کیا اس کے گھر والے اگر محتاج ہوں تو وہ انہی کو کفارہ کھلا سکتا ہے یا نہیں؟ حدیث نمبر 1937، متفق علیہ. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، یہ ذلیل اور بد نصیب رمضان میں اپنی بیوی کے اوپر واقع ہو گیا. آپ نے کہا، کیا تم گردن آزاد کرنے کی طاقت رکھتے ہو؟ اس نے کہا، نہیں. کہا، کیا تم 2 مہینہ لگاتار روزہ رکھنے کی طاقت رکھتے ہو؟ کہا، نہیں. آپ نے پوچھا، کیا تم 60 مسکینوں کو کھانا کھلا سکتے ہو؟ کہا، نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھجور لائی گئی، ایک تھیلا کھجور لایا گیا. آپ نے کہا، یہی اپنی طرف سے تم دے دو اور کفارے کے طور پر اسے ادا کر دو. اس نے کہا، کیا اپنے سے زیادہ غریب آدمی کو مدینہ کے دونوں لابا کے درمیان ہم سے بڑا محتاج کوئی نہیں ہے؟ تب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ٹھیک ہے، لے جاؤ اور تم اپنے گھر والوں ہی کو کھلا دو. تو اگر اس طرح کے حالات پیدا ہوتے ہیں تو آدمی اپنے گھر والوں کو کفارے میں سے کھلا سکتا ہے. باب الحجامت والقیء للصائم، روزہ دار کا پوچھنا لگوانا اور قے کرنا. اگر قے ہو جاتی ہے تو روزے پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، اور اگر آدمی حجامہ کرواتا ہے تو اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اگر کسی کو قے ہو جائے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ اس سے نکلتا ہے، داخل نہیں ہوتا ہے. اور ابو ہریرہ سے مروی ہے، انہوں نے کہا کہ اس سے ٹوٹ جائے گا، اور پہلی بات زیادہ صحیح ہے. ابن عباس کہتے ہیں اور اکریمہ کہ صوم یعنی روزہ اس وقت ٹوٹتا ہے جب کوئی چیز اندر داخل ہوتی ہے. وليس مما خرج، اور کوئی چیز نکلتی ہے تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے. ابن عمر سینگی لگواتے تھے اور وہ روزے سے ہوتے تھے، اس کے بعد پھر انہوں نے چھوڑ دیا، اور وہ رات میں سینگی لگواتے تھے. ابو موسیٰ اشعری نے رات میں سینگی لگوائی. سعد زید بن ارقم، ام سلمہ، ان لوگوں نے روزے کی حالت میں سینگی لگوائی. بکیر ام علقمہ سے روایت کرتے ہیں کہ ہم لوگ عائشہ کے پاس سینگی لگواتے تھے اور ہمیں اسے روکا نہیں جاتا تھا. حسن اور دوسرے لوگوں سے بھی مروی ہے کہ سینگی لگانے والا اور لگوانے والا دونوں کا روزہ ٹوٹ گیا. حدیث نمبر 1938، متفق علیہ. ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے سینگی لگائی اور جس نے لگوائی اس کا روزہ ٹوٹ گیا. اور دوسری روایت ہے نمبر 1939 کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سینگی لگوائی اور آپ روزے سے تھے. قسطلانی کہتے ہیں، یہ حدیث جس میں پوچھنا لگانے کا ذکر آیا ہے
पूछना लगाना यानी सींगी लगाना या लगवाना। ये दूसरी हदीस जिसमें है कि पूछना लगवाने और लगाने वाले हर दो का रोजा टूट गया की नासिख है। इसका ताल्लुक फतेह मक्का से है और दूसरी नासिख हदीस का ताल्लुक हज्जतुल वदा से है। यानी जिस हदीस में है कि जिसने सींगी लगाई और लगवाई उसका रोजा टूट गया, ये इसका ताल्लुक फतेह मक्का से है सन 8 हिजरी। और जिस हदीस में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सींगी लगवाई उसका ताल्लुक हज्जतुल वदा से है और ये नासिख है और वो मनसूख है। हदीस नंबर 1940। अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा गया, क्या आप लोग रोजा की हालत में पोछना लगवाने को मकरूह समझते थे? उन्होंने कहा कि नहीं, अलबत्ता कमजोरी के ख्याल से रोजा में नहीं लगवाते थे। और बहरहाल इसका मसला यही हुआ कि आदमी सींगी लगवा सकता है, इसमें कोई कबाहत नहीं है। और इख्तिलाफ से निकलने के लिए अगर वो फज्र से पहले लगवा लेता है या मगरिब के बाद लगवा लेता है तो फिर कोई हर्ज की बात नहीं है। बाब सौम फिस सफर वल इफ्तार, सफर में रोजा रखना और इफ्तार करना। हदीस नंबर 1941 मुत्तफक अलैह। अबू इसहाक शैबानी रिवायत करते हैं कि इन्होंने अब्दुल्ला बिन अबी औफा से सुना कि हम लोग रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सफर में थे, आपने एक आदमी से कहा और वो हजरत बिलाल थे, उतरो और हमारे लिए सत्तू घोलो। उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल धूप। आपने कहा उतरो और हमारे लिए सत्तू घोलो। उन्होंने कहा अल्लाह के रसूल अशम्स यानी अभी धूप है, अभी दिन बाकी है। कहा उतरो और हमारे लिए सत्तू घोलो। वो उतरे और सत्तू घोला, आपने पिया। फिर आपने इशारा किया अपने हाथ से और कहा कि जब तुम देखो कि रात इधर से आ जाए तो रोजेदार ने रोजा खोला और रोजा खोलने का और इफ्तार करने का वक्त हो गया। यहां पर हजरत बिलाल ने मुआरजा नहीं किया था, बल्कि वो ये समझ रहे थे कि अभी अभी दिन बाकी है, इस वजह से वो कह रहे थे कि अभी धूप बाकी है। हदीस नंबर 1942। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा रिवायत करती हैं कि हमजा बिन अम्र असलमी ने कहा अल्लाह के रसूल मैं सफर में लगातार रोजे रखता हूं, बराबर रोजे रखता हूं। और दूसरी हदीस 1943 मुत्तफक अलैह। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा रिवायत करती हैं कि हमजा बिन अम्र असलमी ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा क्या मैं सफर में रोजा रखूं? और ये कसीरु सियाम थे, बहुत ज्यादा रोजा रखते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अगर चाहो तो रोजा रखो और अगर चाहो तो ना रखो, इफ्तार करो। बाबुन इज़ा सामा अय्यामन मिन रमज़ान सुम्मा साफर। इस मसले का बयान कि जब रमजान में कुछ रोजे रख कर कोई सफर करे तो इसका क्या हुक्म है। हदीस नंबर 1944 मुत्तफक अलैह। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतेह मक्का के मौके पर मक्का की तरफ रमजान में चले तो आप रोजा से थे, लेकिन जब कदीद पहुंचे तो रोजा रखना छोड़ दिया और सहाबे किराम ने भी आपको देखकर रोजा तोड़ दिया और छोड़ दिया। अबू अब्दुल्ला इमाम बुखारी कहते हैं कि उस्फान और कुदैत के दरमियान कदीद एक तालाब का नाम है। तो अगर आदमी
रोजे की हालत में सफर किया जा रहा है, दो चार दिन रोजा रखा, उसके बाद में फिर आगे ऐसा माहौल आ रहा है कि वो रोजा तोड़ देना चाहिए तो रोजा तोड़ दें। बाबुन, ये रिवायत 1945 मुत्तफ़क अलैह है और अबू दर्दा रिवायत करते हैं, कहते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफ़र में थे और बड़ी सख्त गर्मी थी। गर्मी का ये आलम कि लू की सख्ती से लोग अपने सरों को पकड़ लेते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इब्ने रवाहा के सिवा और कोई शख्स रोज़ा से नहीं था। ये हाल था गर्मी का, उसकी शिद्दत का। मालूम हुआ कि अगर शुरू सफ़र रमज़ान में कोई मुसाफिर रोज़ा भी रख ले और आगे चलकर उसको तकलीफ़ मालूम हो तो वो बिला तरद्दुद और बिना तामुल के रोज़ा तर्क कर सकता है और छोड़ सकता है। बाबु कौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिमन दुल्लिल अलैहि वश्तद्द अल-हर लैस मिन अल-बिर अस-सौम फी अस-सफर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाना उस शख्स के लिए जिस पर शिद्दत गर्मी की वजह से साया किया गया था कि सफर में रोजा रखना कोई नेकी का काम नहीं है। 1946 मुत्तफ़क अलैह। जाबिर बिन अब्दुल्ला रिवायत करते हैं, कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में थे, आपने देखा कि एक आदमी पर साया किया गया है। आपने पूछा क्या बात है? लोगों ने कहा कि एक रोजादार है। आपने फरमाया सफर में रोजा रखना अच्छा काम नहीं है। इस हदीस से लोगों ने दलील पकड़ी कि जो सफर में इफ्तार जरूरी समझते हैं, यानी रोजाना रखना, मुखालिफिन ये कहते हैं कि मुराद इससे वही है जब सफर में रोजे से तकलीफ होती हो, इस सूरत में तो बिल इत्तेफाक इफ्तार अफजल है। बहरहाल रखना जायज है और ना रखना भी जायज है और इसमें तशद्दुद नहीं अख्तियार करना चाहिए। शरीयत ने जो नरमी की है और सहूलत दी है उस सहूलत से फ़ायदा उठाना चाहिए। बाबो मल्लमिया इब असहाबुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बादुहुम बादन फी सौमी वल इफ्तार। इस मसले का बयान कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब रोज़ा रखते या न रखते कोई एक दूसरे पर नुक्ताचीनी नहीं करता था और एतराज़ नहीं करता था। हदीस नंबर 1947 मुत्तफ़क अलैह। अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं कि कहते हैं कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रमज़ान में सफ़र किया करते थे। बहुत से लोग रोज़ा से होते और बहुत से लोग रोज़ा नहीं रखते, लेकिन रोज़ादार बेरोज़ादार को और बेरोज़ादार रोज़ेदार पर किसी तरह की तनकीद नहीं करता और कोई ऐब जुई नहीं करता था। बाब और हदीस में मुताबकत बिल्कुल वादे है और ये भी कि सफ़र में कोई रोज़ा ना रखे तो रखने वालों को इजाज़त नहीं है कि वो उस पर ज़ुबान तान दराज करें और तनकीद करें। वो शरई रुख्सत पर अमल कर रहा है, किसी को यह हक नहीं वो उसे शरई रुख्सत से रोक सके और हर शरई रुख्सत के लिए ये बतौर उसूल के है। बाबू मन अफ्तरा फी सफर लियराहु नस। सफर में लोगों को दिखा करके इफ्तार करना और रोजा तोड़ देना ताकि लोग उसे देखें। हदीस नंबर 1948 मुत्तफ़क अलैह। इब्ने अब्बास रदियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतेह मक्का में मदीना से मक्का के लिए सफर शुरू किया। आप रोजे से थे, जब आप उस्फान पहुंचे तो पानी मंगवाया और उसे अपने हाथ से मुंह तक उठाया ताकि लोग देख लें, फिर आपने रोजा छोड़ दिया।
और इसी हालत में मक्का पहुंचे। इब्ने अब्बास कहा करते थे कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर में रोजा रखा भी और नहीं भी रखा, इसलिए जिसका जी चाहे रोजा रखे और जिसका जी चाहे ना रखे। बाबुन वाललजीन यतीकूनहु फिदयतुन तआमु मिस्कीन, सूरे बकरा की इस आयत का बयान। और वह लोग जो रोजा रखने की ताकत जिनके अंदर रोजा रखने की ताकत है वो एक मिस्कीन को फिदिया दें। इब्ने उमर और सलमा बिन अकवा कहते हैं नसखत हम इस आयत को सूरे बकरा की आयत नंबर 185 ने मंसूख कर दिया है, और वो आयत ये है शहर रमजान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदा लिन्नासि व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान फ़मन शहिदा मिनकुमुश शहर फ़लयसुम ومن كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العده ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون। رمضان ہی وہ مہینہ ہے جس میں قران نازل ہوا لوگوں کے لیے ہدایت بن کر और राहयाबी और हक को बातिल से जुदा करने के रोशन दलाइल के साथ। इसलिए जो शख्स भी तुम में से इस महीना को पाए वो उसके रोजे रखे, और जो कोई मरीज हो या मुसाफिर तो उसको छूटते हुए रोजों की गिनती बाद में पूरी करनी चाहिए, यानी उसे कजा कर लेना होगा। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए आसानी चाहता है, दुश्वारी नहीं चाहता, और इसलिए कि तुम गिनती पूरी करो और अल्लाह की इस बात पर बढ़ाई बयान करो कि उसने तुम्हें हिदायत दी और ताकि तुम एहसान मानो। यहाँ आगे कहते हैं इब्ने अबी लैला ने बयान किया और उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा से कि रमजान में जब रोजे का हुक्म नासिल हुआ तो बहुत से लोगों पर बड़ा दुश्वार गुजरा, सहाबा पर बड़ा मुश्किल महसूस होता था। चुनांचे बहुत से लोग जो रोजाना एक मिस्कीन को खाना खिला सकते थे उन्होंने रोजे छोड़ दिए, हालांकि उनमें रोजे रखने की ताकत थी। बात यह थी कि उन्हें इसकी इजाजत भी दे दी गई थी कि अगर वो चाहें तो हर रोजा के बदले एक मिस्कीन को खाना खिला दिया करें। फिर इस इजाजत को दूसरी आयत व अंतसुमु तुम्हारे लिए यही बेहतर है कि तुम रोजे रखो ने मंसूख कर दिया, और इस तरह लोगों को रोजा रखने का हुक्म दिया गया। हदीस नंबर 1949 इब्ने उमर रसूलल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि आयत फिदियतुन तामु मिस्कीन ये पढ़ी और बताया कि ये आयत मंसूख है, अब इसका हुक्म बाकी नहीं है। पूरा तर्जमा आयत का इस तरह है, और जो लोग रोजा की ताकत रखते हैं लेकिन रोजा रखना नहीं चाहते वो एक मिस्कीन को खाना खिला दें। फिर जो शख्स खुशी से ज्यादा आदमियों को खिलाए उसके लिए बेहतर है, और अगर तुम रोजा रखो तो ये तुम्हारे हक में अच्छा है। अगर तुम समझो रमजान का महीना वो है जिसमें कुरान उतरा जो लोगों को दीन की सच्ची राह समझाता है, दिखाता है, और इसमें खुली खुली हिदायत की बातें और सही को गलत से जुदा करने की दलीलें हैं, फिर ऐ मुसलमानों तुम में से जो कोई रमजान का महीना पाए वो रोजा रखे, और जो बीमार या मुसाफिर हो वो दूसरे दिनों में ये गिनती पूरी करे। अल्लाह तुम्हारे साथ आसानी करना चाहता है,
और तुम पर सख्ती करना नहीं चाहता, और इस हुक्म की गरज यह है कि तुम गिनती पूरी कर लो, और अल्लाह ने जो तुमको दीन की सच्ची राह बतलाई उसके शुक्रिया में उसकी बड़ाई करो, और इसलिए कि तुम उसका एहसान मानो। शुरू इस्लाम में वअलल्लज़ीना युतीकूनहु उतरा था, और मकदूर वाले लोगों को अख्तियार था, ताकत वालों को अख्तियार था, वो रोज़ा रखें ख्वाह फिदिया दें। फिर ये हुक्म मंसूख हो गया और ये हुक्म दिया गया कि रोज़ा रखो, और इसकी इजाज़त, छोड़ने की इजाज़त उनको है जिनके पास कोई शरई उज्र है। बाब मता युक्सा कसा और रमदान, इस मसले का बयान कि रमजान के छोड़े हुए रोजों की कजा कब की जाए। इब्ने अब्बास कहते हैं कि इनको मुतफरिक दिनों में रखने में कोई हर्ज नहीं, यानी आदमी को 10 रोजे कजा करने हैं तो कभी एक रख दिया, कभी दो रख दिया, कभी तीन रख दिया, इस तरह से 1 हफ्ते 2 हफ्ते 4 हफ्ते में 2 महीने में इसकी कसाई करने में कोई दिक्कत नहीं है और इसमें कोई हर्ज नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला का हुक्म है। अल्लाह ने सिर्फ इतना कहा है कि गिनती पूरी कर लो दूसरे दिनों में। अब उस और मुसैद बिन मुसैब कहते हैं कि जिलहिज के 10 रोजे उस शख्स के लिए जिस पर रमजान के रोजे वाजिब हों और उनकी कजा अभी तक ना की हो, रखने बेहतर नहीं है, बल्कि रमजान की कजा पहले करनी चाहिए। और इब्राहिम नखई ने कहा कि अगर किसी ने कोताही की रमजान की कजा में और दूसरा रमजान भी आ गया तो दोनों के रोजे रखे और इस पर फिदिया वाजिब नहीं। और अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से ये रिवायत मुरसलन है और इब्ने अब्बास से मनकूल है कि वो मिस्कीनों को खाना भी खिलाए, यानी एक रमजान गुजर गया और उसने कसा नहीं किया, दूसरा भी आ गया तो कसा भी करेगा और फिदिया भी देगा, खाना भी खिलाएगा मिस्कीनों को। ये इब्ने अब्बास का मौकिफ है, लेकिन अल्लाह ताला ने खाना खिलाने का कुरान में जिक्र नहीं किया, बल्कि इतना ही फरमाया कि दूसरे दिनों में गिनती पूरी करे। उलेमा में कई उलेमा, बहुत से उलेमा इसी बात को मानते हैं कि वो जब दूसरा रमजान आ जाए तो उन छूटे हुए रोजों की कजा भी करेगा और उसका कफारा भी देगा। हदीस नंबर 1950 मुत्तफ़क़ अलैह। अबू सलमा रिवायत करते हैं, कहते हैं कि मैंने आयशा से सुना, वो कहती थी कि रमजान का रोजा मुझसे छूट जाता, शाबान से पहले इसकी कजा नहीं कर पाती। यहिया ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में मशगूल रहने और आपकी खिदमत करने की वजह से होता था और ये ताखिर हो जाती थी। यहाँ जो कौल इब्राहिम नखई का ऊपर मस्कूर हुआ है बाब में, उसको सईद बिन मंसूर ने मौसूलन रिवायत किया है, मगर जुम्हूर सहाबा और ताबेईन से ये मरवी है कि अगर किसी ने रमजान की कजा ना की, यहाँ तक कि दूसरा रमजान आ गया, तो वो कजा भी करे और हर रोजे के बदले फिदिया भी दे। इमाम अबू हनीफा ने जुम्हूर के खिलाफ इब्राहिम नखई के कौल पर अमल किया है और फिदिया देना जरूरी नहीं करार दिया और जरूरी नहीं रखा है। इब्ने उमर से एक शास रिवायत यह भी है कि अगर रमजान की कजा न रखे और दूसरा रमजान आ गया तो दूसरे रमजान के रोजे रखे और पहले रमजान के हर रोजे के बदले फिदिया दे, और रोजा रखना जरूरी नहीं। इसको अब्दुल रज़ाक और इब्ने मुंजिर ने रिवायत किया है। यहिया बिन सईद ने कहा, हजरत उमर से इसके खिलाफ मरवी है।
वो कतादा से ये मनकूल है और कतादा से ये मनकूल है कि जिसने रमजान की कजा में इफ्तार कर डाला तो वो एक रोजा के बदले दो रोजे रखे। अब जुम्हूर उलेमा के नजदीक रमजान की कजा पे दर पे रखना जरूरी नहीं, अलग अलग भी रख सकता है यानी मुतफरिक तौर से। और इब्ने मुंजिर ने हजरत अली और हजरत आयशा से नकल किया है कि पे दर पे रखना वाजिब है। बास अहले जाहिर का भी यही कौल है। हजरत आयशा ने कहा कि ये आयत उतरी थी फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखरिन मुततबियात। उबै बिन काब की भी किरत यूं ही है, मगर अब किरात मशहूर में ये लफ्ज नहीं है और अब उसी किरत को तरजीह हासिल है। इतनी बड़ी इबारत में यही कहना मकसूद है कि अगर आदमी रमजान से रमजान तक नहीं कजा कर सका और दूसरा रमजान आ गया तो उसके बाद उसकी कजा कर ले और उसका कफारा भी दे दे। और बस लोगों का कहना है कि कफारा नहीं है, और जो लोग ये कहते हैं कि दूसरा रमजान आ जाए तो दूसरे रमजान के छोड़े हुए रोजों को कजा कर ले और पिछले रमजान के बदले में वो फिदिया दे दे, तो ये किसी भी सही रिवायत से साबित नहीं है। बाबुल हाइदी तत्रुकु सौम व सलात, हैद वाली औरत ना तो नमाज पढ़ेगी और ना रोजा रखेगी। अबू जिनात कहते हैं कि दीन की बातें और शरीयत के अहकाम कई बार ऐसा होता है कि राय और कयास के खिलाफ होते हैं और मुसलमानों को उनकी पैरवी करनी जरूरी होती है। उन्हीं में से एक हुक्म यह भी है कि हाइजा रोजा तो कजा कर ले लेकिन नमाज की कजा ना करे। नमाज के अय्याम घूम घूम कर आते रहते हैं। हर महीने में औरत को हैज आएगा, आमतौर से 45 साल तक 50 साल तक बालिग होने के बाद से, और रोजा ये साल में एक बार आता है तो छोड़े हुए रोजे 6 दिन 7 दिन 8 दिन हो सकते हैं। और जो नमाज है तो हर महीने में अगर 7 दिन उसको अय्याम आते हैं, हैज आता है तो 35 नमाज हो जाएगी। हर महीने में 35 नमाज, हर महीने में 35 नमाज, तो इसमें मशक्कत है। और शरीयत इस्लामिया तहसीर के लिए आई है और उसने इनके ऊपर आसानी की है। 1951 मुत्तफ़क अलैह, अबू सईद खुदरी रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या ऐसा नहीं है कि जब औरत को हैज आता है तो वो ना तो नमाज पढ़ती है और ना रोजा रखती है, यही उसके दीन का नुकसान है। मकसद यह है कि मियारे सदाकत हमारी नाकिस अक्ल नहीं बल्कि फरमाने रिसालत है, ख्वा वो बज़ाहिर अक्ल के खिलाफ भी नजर आए, मगर हक को सदाकत वही है जो अल्लाह और उसके रसूल कह दें और हुक्म दे दें। इसी को मुकद्दम रखना और अक्ल नाकिस को छोड़ देना ईमान का तकाजा है। अल्लाह ने जो कह दिया बस उसी पर अमल करेंगे, हम ये नहीं देखेंगे इसमें हिकमत क्या है। रसूल अकरम ने जो फरमा दिया हम उसी पर अमल करेंगे और उसकी हिकमत के पीछे नहीं पड़ेंगे। बाबो मम्मत वाले ही सोम, इस मसले का बयान कि कोई आदमी मर गया और उसके ऊपर रोजा है। हसन कहते हैं कि अगर उसकी तरफ से रमजान के 30 रोजों के बदला में 30 आदमी एक दिन रोजे रख लें तो जायज है। हदीस नंबर 1952 मुत्तफ़क अलैह, आयशा रदियल्लाहु अन्हा रिवायत करती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई शख्स मर जाए और उसके जिम्मे रोजे वाजिब हों तो उसका वली उसकी तरफ से रोजा रख दे।
समानहु वलीहु, उसका वली, और वली से मुराद एकदम हकीकी वली ही नहीं है, उसके करीबी रिश्तेदार भी उसकी तरफ से रख देते हैं, तो ये किफायत कर जाएगा। लेकिन अगर कोई आदमी जिंदा है, बहुत बीमार था, नहीं रख सका, तो उसकी तरफ से फिदिया देंगे, लेकिन उसके करीबी रिश्तेदार रोजा नहीं रखेंगे। हदीस नंबर 1953 मुत्तफक अलैह, इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं, कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक साहब आए और उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, मेरी वालदा का इंतकाल हो गया और उनके ऊपर एक महीने का रोजा था, क्या मैं उनकी तरफ से रोजा रख दूं, क्या मैं उनकी तरफ से कजा कर दूं? आपने कहा हाँ, आपने कहा कि हाँ, अल्लाह का कर्ज इस बात का ज्यादा हक रखता है कि उसे अदा किया जाए। तो यहां पर यही मसला साबित हुआ कि अगर किसी का इंतकाल हो गया और उसके ऊपर रोजे थे, तो उन रोजों की कजा कर सकते हैं, ये वाजिब नहीं है, लेकिन उनकी तरफ से कजा कर दिया जाए तो ये अफजल है और ये बेहतर है। इसी हदीस में, यानी हदीस नंबर 1953 में आगे चलकर के है कि इब्न अब्बास बयान करते हैं कि एक औरत ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था, मेरी बहन का इंतकाल हो गया, एक औरत ने कहा था, मेरी वालदा का इंतकाल हो गया। इब्न अब्बास कहते हैं कि एक औरत ने कहा था कि मेरी अम्मी का इंतकाल हो गया और उनके ऊपर नस्र का रोजा था। एक दूसरी खातून ने भी कहा था कि मेरी वालदा का इंतकाल हो गया और उनके ऊपर 15 दिन का रोजा बाकी था। ये मुख्तलिफ सनदें हैं और मुख्तलिफ सनदों से ये कई लोगों के वाकयात बयान किए गए हैं। बाबुन मता यही लुफितरुसाइम, रोजा किस वक्त इफ्तार किया जाए। अबू सईद खुदरी ने इफ्तार किया जब सूरज की टिकिया डूब गई। 1954 मुत्तफक अलैह। हिशाम बिन उरवा कहते हैं कि मैंने अपने वालिद से सुना, उन्होंने फरमाया था कि मैंने आसिम बिन उमर बिन खत्ताब से सुना, उनसे उनके बाप हजरत उमर ने बयान किया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रात इस तरफ से आए, यानी मशरिक से पूरब से, और दिन इधर चला जाए, यानी मगरिब चला जाए, सूरज डूब जाए, तो रोजा के इफ्तार का वक्त हो गया। पूरब से रात आए, पश्चिम को दिन चला जाए, तो फिर रोजा इफ्तार करने का वक्त हो गया। कहते हैं कि 1955 मुत्तफक अलैह, ये रिवायत अब्दुल्लाह बिन अबी औफा की है। कहते हैं कि हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक सफर में थे, ये सफर फतेह मक्का का था, और हम लोग रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे से थे। जब सूरज डूब गया तो आपने बास लोगों से कहा, ऐ फुलां, खड़े हो और हमारे लिए सत्तू घोलो। उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, थोड़ा सा शाम करें, आप थोड़ा सा इंतजार करें। आपने कहा, उतरो और सत्तू घोलो, उतरो और सत्तू घोलो। उन्होंने कहा, अल्लाह के रसूल, थोड़ा इंतजार करें, थोड़ी देर करें। आपने फिर कहा, उतरो और सत्तू घोलो। उन्होंने कहा, अभी तो दिन बाकी है। आपने कहा, उतरो और सत्तू घोलो। वो उतरे और सत्तू घोला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे पिया, फिर कहा कि जब तुम ये देखो कि रात मशरिक की तरफ से आई, पूरब की तरफ से आई, तो रोजादार को इफ्तार कर लेना चाहिए।
मुखातब हजरत बिलाल थे जिनका ख्याल था कि अभी सूरज गुरूब नहीं हुआ है, हालांकि सूरज गुरूब हो चुका था। बहरहाल ख्याल के मुताबिक ये कहा, क्योंकि अरब में पहाड़ों की कसरत है और ऐसे इलाकों में गुरूब के बाद भी ऐसा जाहिर होता है कि अभी सूरज बाकी है, मगर हकीकत में इफ्तार का वक्त हो गया था। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सत्तू घोलने के लिए हुक्म फरमाया और रोज़ा खोला गया। हदीस से जाहिर हो गया कि जब भी गुरूब का यकीन हो जाए तो रोज़ा खोल देना चाहिए, ताखिर करना ठीक नहीं है, जैसा कि दूसरी हदीस में वारिद हुआ है। इस हदीस से इजहार ख्याल की भी आज़ादी साबित हुई, अगरचे वो ख्याल दुरुस्त भी ना हो, मगर हर शख्स को हक है कि अपना ख्याल जाहिर करे, बाद में वो ख्याल गलत साबित हो तो इस पर उसका तस्लीम हक करना भी ज़रूरी है। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।